अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है जी। मैं आपका दोस्त मोहम्मद शौकत। आप मेरा देख रहे हैं यूट्यूब चैनल जी भाई जान दी। अज का नवा विलाग शुरू करते हैं। तो नवा विलाग शुरू करने तो पहले तुहाडे नाल दरखास्त है कि तुम साडे यूट्यूब चैनल नू सबसक्राइब ते बेल आइकन दबाए ताकि मजीद वीडियो तुहाडे तक पहुँच सको जी। आज गोबर की लोडिंग हो रही है, वो मैंने आप दिखाने आप हैरान हो किस तरह होती है। पीछे हटो नन्नो तो पीछे हटे नन्नो गाली आई